स्वर्ग के साथी कहाँ गई सुरभित कहाँ गया स्वप्निल मदिरा कहाँ गया स्वर्णिल पीने वालों ने मदिरा का मूल्य कब पहचाना फूट चुका जब मधु का प्याला टूट चुकी जब मधुशाला टूट चुकी जब मधुशाला टूट चुकी जब मधुशाला। कितनी अद्भुत जगह है ये कौन सी जगह है साहब जी? बिल्कुल किसी कवि की कल्पनाओं की तरह प्रतीत होता है। ऐसा लगता है जैसे स्वागत के लिए सारे द्वार पहले से खुले हों और कोई इंद्रजालिक डोर हमें यहाँ खींच लाई है। साहब जी, बचपन में मेरी नानी कहती थी ऐसी जगहों पे जादू करनी रहती है। उसके पास जाने पर वो आदमी को परिंदा बनाकर पिंजरे में कैद कर लेती है। इसलिए हमें आज फौरन लक्ष्य हो जाना चाहिए सर। श्री राम, कम से कम कुछ पल तो यहाँ ठहर लो। कुछ पल जीवन के अंतिम पल में बदल सकती है साहब जी। ईश्वर न करे अगर कहीं हमें ऐसा हो गया तो कल के सभी अखबारों के कॉलम में आपका हंसता हुआ फोटोग्राफ से होगा। यूनिवर्सिटी में कंडोलेंस मनाते लोग होंगे। खैर आपका तो कोई नहीं है, पर मेरी बीवी है, छोटे छोटे बच्चे हैं। मेरी अंतर्दृष्टि कहती है कि यहाँ जीवन के वो अनमोल खजाने हैं जिसे एक बार आदमी पाले तो उसका जीवन धन्य हो जाए। साहब जी, मुझे लगता है आपकी मति काम करना बंद कर रही है। होता है ऐसी जगहों पे ऐसा ही होता है। नानी कहती थी। प्लीज शट अप शिवराम, अब तुम अपनी बकवास बंद करोगे? अरे जीवन या खर्चों का सामना करने के लिए हिम्मत होनी चाहिए। अच्छा तुम एक काम करो। क्या? अपनी आंखें बंद करो। जी साहब। शिवराम, मुझे छोड़कर कहीं नहीं जाना साहब जी। नानी कहती थी। शिवराम, नो साहब जी, बंद कर ली आंखें। अब अपनी अनुभूतियों की आंखों से सब कुछ देखने की कोशिश करो। संवेदनाओं की छुअन को महसूस करो। यहां तुम्हें जीवन के कोई ना कोई रंग, कोई ना कोई पहलू तुम्हें अवश्य दिखाई देंगे। सचमुच अब तक मैंने जीवन में ऐसी जगह नहीं देखी थी। ऐसा लगता है
यह तो संपूर्ण मनोनय भावलोक है। यहाँ की खुशबू, यहाँ की सुगंध अलौकिक है। साहब जी, साहब जी, ये तो किसी के नुपुर है। इधर कुछ प्यालियां बिखरी पड़ी हैं। मैंने ऐसी ही किसी एक जगह के बारे में पढ़ा था कि यहाँ की दरों दीवारों से निकलती ये प्यासी आवाज, बंधन टूटे ये नुपुर, ये बिखरी हुई प्यालियां अवश्य ही किसी उन्मादिनी की सत्ता है यहाँ, और ये है उसके सपनों का संसार, मधुशाला। यस, दिस इज द हाउस ऑफ वाइन। शिवराम, ये भीनी भीनी खुशबू जो हमें मदहोश कर रही है, कुछ और नहीं शिवराम, ये मधुगंध है। मधुगंध। मधुगंध? मधु? हाँ, जिसे पीने के लिए देवतागण भी ललायत रहते थे। हाँ शिवराम, मैंने वेदों में पढ़ा था, मधु पाता रितायते, मधु क्षरंत सिंधवा, माधवीर न संतोष थी, मधु दुख पुतो शशो, मधुमत पार्थिवम रचा, मधु धौरस्तु न पिता, मधुवस्तु सूर्य, मधुमान तो वनस्पति, माधवी गर्भ भवन्तु न, मधु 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 त्रिपथम त्रिपथम त्रिपथम। इसका मतलब, इसका अर्थ क्या हुआ साहब जी? अरे इसका अर्थ बहुत ही व्यापक है शिवराम। इसमें हम मनुष्यों के लिए कामना की गई है कि समस्त वायु नदियां मधुवर्षण करे, सारी औषधियां मधु से परिपूर्ण हो, हमारे लिए रात्रि उषा, पृथ्वी आकाश सभी मधुर फलदायक हो, मधुर फलदाता हो, हमारे लिए सचमुच मधुर फलदायक हो, हम सभी मधु से तृप्त हो, तृप्त हो, तृप्त हो। वाह साहब जी वाह, कितनी अच्छी बात बताई आपने। तुम कहाँ हो? तुम कहाँ हो? तुम कहाँ हो मधु? कहाँ हो मधु? तुम कहाँ हो मधु? कहाँ हो? शांत हो जाओ, ऐसा लगता है कोई बिल्कुल हमारे पास है। कौन है? मैं जग जीवन का भाग लिए फिरता हूँ, फिर भी जीवन में प्यार लिए फिरता हूँ। कर दिया किसी ने झंकर जिसे छूकर, मैं सांसों में दो तार लिए फिरता हूँ। मैं निज मन के उद्गार लिए फिरता हूँ, मैं निज के उपहार लिए फिरता हूँ। है यह कौन दुनिया न मुझको भाती, मैं सपनों का संसार लिए फिरता हूँ। मैं जला हृदय अग्नि में दहा करता हूँ, सुख दुख दोनों में मग्न रहा करता हूँ। जब भव सागर तरने को नाव बनाए, मैं जग पे मौजों पे मस्त रहा करता हूँ। मैं निज रोदन में राग लिए फिरता हूँ, शीतल वाणी में आग लिए फिरता हूँ। हो जिस पर भूपों के प्रासाद निछावर, मैं खंडहर का वो भाग लिए फिरता हूँ। मैं दीवारों का वेश लिए फिरता हूँ, मादकता निशेष लिए फिरता हूँ। मैं दीवानों का वेश लिए फिरता हूँ, मादकता निशेष लिए फिरता हूँ। जिसे सुनकर जग झूमे झुके लहराए, मैं मस्ती का संदेश लिए फिरता हूँ। मैं मस्ती का संदेश लिए फिरता हूँ, मैं मस्ती का संदेश। साहब जी, कौन था ये? अचानक कहाँ दृश्य हो गया? अभी थोड़ी देर पहले मैंने किसी नारी स्वर को सुना। इसका मतलब कोई और भी है यहाँ। जल में स्थल में नभमंडल में है जीवन की धारा बहती, संस्कृति के कोई किनारों को प्रतिशत सिंचित करती रहती। इस धारा के तट पर ही है मेरी
सुंदर सी बस्ती, सुंदर सी नगरी, जिसको है सब दुनिया मधुशाला कहती। मैं हूं इस नगरी की रानी, इसकी देवी, इसकी प्रतिमा। किससे मेरा संबंध अटल, किससे मेरा संबंध अटल, किससे मेरा संबंध अमर है। आज भरा जीवन में झुकी है, आज भरी मेरी गागर। मैं इस आंगन की आकर्षण, मधु से सिंचित मेरी चितवन, मेरी वाणी में मधु के कण मदमद बनाया मैं करती, यश लुटा करती मधुशाला। मैं मधुबाला, मधुशाला। मधुशाला की मधुबाला, सौंदर्य और प्रेम की मल्लिका मधुबाला। साहब जी, तो फिर वो कौन था साहब जी? निश्चित ही वो माधव था शिवराम। कितना दर्द, कितनी बेचैनी थी उसके अंदर। ये जगह उसके हृदयांगन में शिवराम, यहाँ कभी मधुशाला सजा करती थी। शिवराम, शायद ये समय उनके मिलन का समय है। शिवराम, शांत करो मेरे देवता, तेरी इस ज्वाला से मैं भी रही हूं। तेरी इस अकिंचन पुजारन में आज तुझे अपनी आत्मा समर्पित कर ओली है। और देख, ये तेरे हिताब से पिघल कर निकली मेरे हृदय की हाला है, जिसे आज मैं तेरे ही चरणों में भेंट चढ़ा रही हूं। ये क्या मेरे देवता, तेरी आंखों में मतवालापन, तेरे अधर भी हिल रहे। ये उन्मत्तता कैसी, ये मस्ती कैसी? बोलो बोलो मेरे माधव, क्या तुम कुछ कह रहे हो? आज समस्त विश्व तेरी इस हृदय हाला से परिप्लावित हो उठा है मधुबाले। ये धरती, ये गगन, ये पवन, वन, उपवन, ये जीवन, काल और कर्म, वे सभी वस्तुएं जिनका अस्तित्व इस विश्व में है, और सारी प्रकृति हाला प्याला मधुशाला में आभासित हो रही है। मैं धन्य हुआ, तेरा चिर कृतज्ञ हुआ। कामना है विश्व के जीवन में तेरा और मधु का सदा स्थान रहे मधुबाले। मधु, आज मैं भी धन्य हुई मेरे देवता। इस मदिरा का पान कर मानव जीवन भी धन्य होगा। इसे पीकर उसके दारुण दुख दूर हो जाएंगे, उसे भय से मुक्ति मिल जाएगी, उसे मान, अपमान और अहंकार कभी छू भी ना पाएगा, उसे समस्त व्यथाओं और पीड़ाओं से मुक्ति मिल जाएगी। जीवन की कड़वी मदिरा जो कभी उसे विवश होकर पीनी पड़ी थी, ये मदिरा उसके नशे को उतार दे, उसके जग जीवन की समस्त आधि व्याधियों का यही एक महाऔषधि। ले इसका पान कर, इसके मत के उन्माद में अपने दुख को भूल जा। मदिरा ले जाने को घर से चलता है पीने वाला, मदिरा ले जाने को घर से चलता है पीने वाला। किस पथ से जाऊं असमंजस में है वो भोला भाला, अलग अलग पथ बतलाते सब पर मैं
बतलाता हूँ। राह पकड़ तू एक चला चल, पा जाएगा मधुशाला। राह पकड़ तू एक चला चल, पा जाएगा मधुशाला। कल कल छल छल मधुघट से गिरती प्यालों में हारा। सुन कल कल छल छल मधुघट से गिरती प्यालों में हारा। सुन रुंझुन रुंझुन बस आ पहुँचे, दूर नहीं, आ पहुँचे, दूर नहीं, कुछ 4 कदम अब चलना है, 4 कदम अब चलना है। चलते रहे सुनती निगाहें, महक रही ये मधुशाला। लाल सुराही धार लपट से, लाल सुराही धार लपट से, कहलाई से दिला जाला। ये दिल मदिरा है मत इसको, ये दिल मदिरा है मत इसको, कह देना मुर्गा छाला, कह देना मुर्गा छाला। दर्द नशा है इस मदीना, दर्द नशा है इस मदीना, विगन स्मृतियाँ साकी। वीरा में आनंद जिसे लो आए मेरी मधुशाला। वीरा में आनंद जिसे लो आए मेरी मधुशाला। दर्द नशा है इस मदिरा का, विगन स्मृतियाँ साकी। दर्द नशा है इस मदिरा का, विगन स्मृतियाँ साकी। सुन कल कल चल चल मधुघट से गिरती प्यालों में हारा। सुन कल कल चल चल मधुघट से गिरती प्यालों में हारा।
मधुशाला, ओ मधुशाला की मधुबाला, ओ मधुशाला की मधुबाला। देव, तुम कहाँ हो? कहाँ हो देव? मादक, मादक। लो, लो, मैंने अपनी आंखें बंद कर ली। खुली आंखों से मैं तुम्हें कैसे देखूं? तुम्हारे ये नयन, मैं तो इन्हीं की गहराइयों में डूब जाऊं। ओह, मैं क्या करूं? मैं क्या करूं देव? मैं तुम्हें देखे बिना भी तो नहीं। तुम कहाँ हो देव? तुम कहाँ हो देव? देव, तुम कहाँ? तुम कैसे हो देव? ये चांद उदित होकर नभ में
कुछ ताप मिटाता जीवन का, लहरा लहरा ये शाखाएं कुछ शोक मिला देती, कल मुरझाने वाली कलियां हंसकर बुलबुल तरु के फुनगी से संदेश सुना। तुम देकर मदरा के प्याले मेरा मन बहला देती थी, उस बार मुझे बहलाने का उपचार न जाने क्या होगा। इस बार प्रिय मधु है तुम हो, उस बार न जाने क्या होगा, उस बार न जाने क्या होगा। देव, विश्व में अमन शांति की स्थापना के लिए मुझे वहां जाना हो। तुम मेरी प्रतीक्षा करना। तुम्हारी ये मधु विश्व विजयिनी बनकर तुम्हारे पास अवश्य लौट आए। ओह, अच्छा होता मधु, तुम मेरे सपनों में ही होती, कम से कम मुझे तुम्हारा प्राप्ति सुख तो मिलता। कम से कम मुझे तुम्हारा प्राप्ति सुख तो मिलता। मैं विवश हूं देव, मुझे जाना ही हो। ऐसा चीर पतझड़ आएगा, कोयल न कुहुक पाएगी, बुलबुल न तरु की फुनगी से यौवन का संदेश सुनाएगी। देव, मुझे जाने दो देव, मैं विवश जो हमने तोड़ी कर की माला, हमने तोड़ी कर की माला, पोथी पतरा भू पर डाला। अरे मंदिर मस्जिद के गृहबंदी को तोड़ कर में लिया मधु का प्याला। अरे दुनिया को आजादी का संदेश सुनाने आए हम, मधु प्यास बुझाने आए हम, मधु प्यास बुझाने हम आए। मुसलमान और हिंदू है तो एक मगर उनका मदिरालय, एक मगर उनका रहते रजत मस्जिद मंदिर में जाते, घर बनाते मस्जिद मंदिर में कराते मधुशाला, कराते मधुशाला, कराते
कभी नहीं सुन पड़ता उसने हाथ छूती मेरी हाला, कभी नहीं कोई कहता है झूठा कर डाला प्याला। सभी जाति के लोग यहाँ पर साथ बैठ कर पीते, साथ धोखा करते हैं काम अकेली मधुशाला, काम अकेली मधुशाला, काम अकेली मधुशाला। श्रम संकट संताप सभी को भूला करते बेहाला, श्रम संकट संताप सभी को भूला करते बेहाला। सबक बड़ा तुम सीख चुके सिखा रहना मत वाला, वैसे बने जाते हो हर जन तुम तो मधुजननी अच्छे, ठुकराते हर मंदिर वाले। पलक बिछाती मधुशाला, पलक बिछाती मधुशाला, पलक बिछाती मधुशाला। मधु, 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 मधुबाला, तेरा मेरा संबंध यही तो मधुमेह और मैं तृषित हृदय, तो मधुमेह और मैं तृषित हृदय, तू मरु असीम की प्यास लिए, मैं अरु असीम की प्यास लिए। मैं चिर विचलित संदेहों से, तू शांत अटल विश्वास लिए। तेरी मुझको आवश्यकता, आवश्यकता मुझको तेरी, मैं जीवन का उच्छ्वास लिए, तू जीवन का उल्लास लिए। तुझसे मिल पूर्ण चला बनने, बस इतना ही मेरा परिचय, तेरा मेरा संबंध यही। तू मधुमेह और मैं तृषित हृदय, तू मधुमेह और मैं तृषित हृदय, तू मधुमेह और मैं तृषित हृदय, तू मधुमेह मैं तृषित हृदय, तू मधुमेह मैं तृषित हृदय, तू मधु
तुम्हें याद होगा मधु, मैंने कभी तुमसे कहा था अपने मन पे कठोर संयम रखकर, साथ ही तू मेरे पास ना आना, लेकिन तुमने अपने कठोर संयम को तोड़ डाला। मधु, मैं तुम्हें सपनों से निकलकर तुम्हें पाना चाहता हूं। मधु, तुम्हारा मिलन चाहता हूं, तुम्हारा मिलन चाहता हूं, मैं तुम्हारा मिलन चाहता हूं।
आ रहा हूं मधु, मैं आ रहा हूं। यह अंधेरा क्यों है? मैंने कहा मधुरे, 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 मधुबाले, मधुरे, तुम कहाँ चले गई मधुरे? तुम कहाँ चले गई मधुबाले? मेरे जीवन का अंतिम आश्रय तो तुम्हें थी और तुम
तुमने भी मुझे निराश किया। देखो मधु, यहाँ की दीवार, यहाँ की एक एक ईंट मुझ पर हंस रही है। मेरा उपहास हो रही है। ओ कल्पना के पागल, ओ सपनों के अभिमानी, जिसे तू ढूंढ रहा है वो तो कब के गए। नहीं, वो नहीं जा सकती, वो मेरी है। मैं उसे कितना चाहता हूँ, कितना प्यार करता हूँ। सुना तुमने? मैं अपनी मधुबाला बहुत प्यार करता हूँ। ये सपनों का जीवन, कल्पनाओं की दुनिया तो कब के धराशायी हो चुके हैं। मादक, जिस स्वप्निल साकी बाला की कामना की, जिस मधुबाला को तुमने प्यार किया, जिसे चाहा, वास्तविकता में वो तो इसी भूमि की मिट्टी की देह धारण करने वाली एक मूर्ति के सिवा और कुछ भी नहीं। तुमने जिस अपूर्ण जीवन को अपने सपनों से पूर्ण करने के लिए स्वयं को जलाते रहे, वो तो बिखर चुका है, भग्न हो चुका है। ऐसा कैसे हो सकता है? ऐसा नहीं हो सकता। ऐसा कैसे हो सकता? ऐसा नहीं हो सकता। ऐसा कैसे हो सकता? मधु, स्वर्ग के साथी कहाँ गई सुरभित कहाँ गया स्वप्निल मदिरा कहाँ गया स्वर्णिल पीने वालों ने मदिरा का मूल्य कब पहचाना। फूट चुका जब मधु का प्याला, टूट चुकी जब मधुशाला, टूट चुकी जब मधुशाला, टूट चुकी जब मधुशाला। सृष्टि के आरंभ से मानव को नियति की सत्ता स्वीकारनी पड़ी है मादक, लेकिन बस तुम थे कि माने नहीं।
ये जानते हुए कि मानव कितना कमजोर है, उसके जीवन की राह कितनी मुश्किलों से भरी पड़ी है, उसकी अपनी सीमाएं हैं, कितनी कमी है उसके अंदर, लेकिन फिर भी तुम खुद को जलाकर दुनिया की राह रोशन करने चले थे, जीवन की पूर्णता को पाने चले थे। तुम धन्य हो मादक, धन्य हो, धन्य है तुम्हारी मधुबाला और ये मधुशाला। हाँ मादक, तुमने सपनों की एक अलग दुनिया बनाई, इस दुनिया से अलग रास्ते बनाए। मैं पूछना चाहता हूं कि तुमने ऐसा क्यों किया, क्यों? अरे यही तो त्रासदी है शिवराम, कि दूसरों के संसार को वो ले नहीं सका और खुद के संसार को वो पा नहीं सका, ये जानते हुए कि मानव कितना कमजोर है, उसके जीवन की राह कितनी मुश्किलों से भरी पड़ी है, ये जानते हुए कि कोमल कुसुमों की डाल कांटों से भरी पड़ी होती है, शीतल चंदन के वृक्ष पर विषधर सर्प लिपटे होते हैं, प्रणय के अंदर संघर्ष छिपा होता है और त्याग के पीछे स्वार्थ बैठा होता है। मन पर कितने आघात झेलते, उसे अनुभूति मिली कि संसार में पुण्य का पुण्य से विरोध नहीं, वरना कब का पाप पुण्य के ऊपर विजयी हो जाता। पर यहां तो न्याय और न्याय में ही संग्राम छिड़ा है, सत्य और सत्य में ही संग्राम छिड़ा है। इस संसार में सत्य, शिव और सुंदर एक दूसरे से कितनी दूर है। साहब जी, वो मधुबाला। आओ चले उस जीवन दायनी साकी बाला की मूर्ति की तलाश करें। ये भी शिवराम, उसकी मूर्ति कितनी आकर्षक भावनामयी दिखती है, ऐसा लगता है अब बोल पड़ेगी। साकी वाले, तूने अपने हृदय हाला का पान कराकर पूरी मानवता का उद्धार किया है। मैं तुझे नतमस्तक करता हूं। साहब जी, अब चलना होगा। हाँ शिवराम, अब हमें चलना होगा। प्रेम से बोलो, जय मधुशाला, जय मधुशाला, जय मधुशाला, जय मधुशाला, जय मधुशाला, जय मधुशाला।